अस्सलाम वालेकुम दोस्तों। मैं हूं शहजाद संगा और आप देख रहे हैं संगा मोबाइल लैब। आज हमारे पास वीवो का Y81 मॉडल है। इसका एलसीडी कनेक्टर जो है वो बिल्कुल ही गल चुका था, ख़राब हो गया था, वाटर डैमेज सेट था। तो उसका बिल्कुल भी कनेक्टर जो है ना वो इतना ज़्यादा ख़राब हो गया था कि वो वर्किंग पोजीशन में नहीं आ सकता था, तो हमें उसको रिप्लेस करना पड़ा है। तो चलते हैं, इसको रिप्लेस करते हैं और उसके बाद फिर जो है ना इसको चेक करते हैं। जी दोस्तों, हमने इसको अभी रिप्लेस कर लिया है। ठीक है, तो इसके बाद जो है ना हम इसकी अब देखते हैं कि कनेक्टिविटी जो है वो मदरबोर्ड की वो बिल्कुल ठीक आ रही है या नहीं आ रही। तो
इसकी सभी पिनों पे जो है ना वो मैंने GR चेक करना है, ताकि जी ये देखें, ये इसकी ना PMU की लाइन थी 1.8 वोल्टेज की, तो ये यहाँ पे नीचे से पैड इसका गल गया हुआ था, ख़राब हो गया था, तो मुझे एक्सटर्नल जो है ना इसकी वो मुझे जंपर लगानी पड़ी है, ठीक है ना। पावर IC से डायरेक्ट मैंने उसको जो है ना वहाँ पे पॉइंट दिया है ताकि LCD वर्किंग पोजीशन में आ सके। तो इसकी नेक्स्ट सप्लाई इसकी भी मैं अब चेक कर लेता हूँ कि क्या ये वर्क बिल्कुल ठीक है। आपकी GR इसकी भी अब ओके आ रही है, यहाँ पे अब वोल्टेज मिलेंगे। तो बाकी पिन की भी जो है ना वो वोल्टेज और GR मैं तसल्ली से जो है ना वो चेक कर लेता हूँ। दोस्तों ये जैक जो है ना ये बड़ी एहतियात के साथ लगाना पड़ता है। इसके ऊपर कोई नॉर्मल हीट गन से तो ये जैक आप नहीं लगा सकते, क्योंकि इसके अंदर जो प्लास्टिक होती है वो मेल्ट हो जाती है और फिर कनेक्टर जो है ना वो सही तरीके से बैठ नहीं सकता और LCD जो है ना वो वर्किंग पोजीशन में नहीं आती। तो इसकी जो MIPI की लाइनें हैं वो भी बिल्कुल ओके हैं और डिस्प्ले की और डिस्प्ले लाइट का भी पोजीशन बिल्कुल ठीक है। अभी सभी कनेक्टर की सभी पिन के ऊपर अपनी GR वैल्यू बिल्कुल ओके आ रही है। तो अब हम इसको जो है ना वो एक दफ़ा ऑन करके चेक करते हैं कि क्या ये डिस्प्ले इसका जो है ना वो ओके हुआ है या नहीं हुआ। पावर सप्लाई की बूट केबल को कनेक्ट करते हैं और इसको मैं इसको ऑन करता हूं। जी दोस्तों, ये आप देख सकते हैं सेट हमारा 100% जो है ना वो डिस्प्ले इसका जो है वो ओके हो गया है और डिस्प्ले आ गया है। इसको एक दफ़ा प्रॉपर ऑन होने देते हैं। ये आप देख सकते हैं। तो ये एक दोस्त है हमारे, दुकानदार भाई हैं, उनका सेट है। इसमें लॉक लगा हुआ है स्क्रीन के ऊपर जो है ना, तो ब्राइटनेस इसकी जो है ना वो बिल्कुल लो है, तो लॉक ख़त्म होगा तो ही इसकी ब्राइटनेस जो है ना वो अप हो पाएगी। तो दोस्तों हमारा डिस्प्ले आ चुका है और हम इस चीज़ को जो है ना वो 100% हमने इस चीज़ को जो है ना रिपेयर कर लिया है। तो अगर आपको हमारी ये वीडियो जो है अच्छी लगी हो और आपको इसमें से कुछ सीखने को मिला हो तो आप इसको लाइक करें, शेयर करें और चैनल को सब्सक्राइब कर लें ताकि आने वाली हर वीडियो आप तक बआसानी पहुंच सके और आप इससे मुस्तफ़ीद हो सकें। मेरी ये कोशिश होती है कि मैं जो भी, क्योंकि मैं शॉप में जो है ना बहुत बिजी रहता हूँ तो इस वजह से टाइम बहुत कम मिलता है। पिछले 3 से 4 दिनों में इस वजह से वीडियो मेरी कोई नई नहीं आ सकी, लेकिन मैं इंशाल्लाह कोशिश कर रहा हूँ कि जो है ना टाइम निकालूँ और वीडियो जो है ना वो अपलोड करता रहूँ, ताकि चलो जो कारीगर तो हैं वो पुराने हैं, समझदार हैं, वो तो सब चीज़ों को समझते हैं, लेकिन जिन लोगों ने अभी नई नई रिपेयरिंग शुरू की है और उनको सीखने के लिए कोई अच्छा प्लेटफॉर्म नहीं मिल रहा, तो मेरा असल टारगेट जो है ना वो फोकस मेरा उन पे है कि चलो उनको कुछ ना कुछ सीखने की मिल जाए। तो इसके साथ ही जो है ना मैं अपनी इस वीडियो का इख्तिताम करता हूँ। अगली वीडियो में इंशाल्लाह आपसे मुलाकात होगी। अल्लाह हाफिज़।